हेलो गाइस, हमें आपके दोस्त AK ब्रदर्स और मैं हूं किशन कुमार। तो गाइस, आज हमारे पास आई है पल्सर 150। गाइस, इसमें जो है टिक टिक की बहुत ज़्यादा साउंड थी, तो उसके टिक टिक के साउंड का चेक कर रहे हैं। देख रहे हैं इसकी टाइमिंग चैन की तो साउंड लग रही है, बाकी इसके रॉकर टैपिड और रॉकर की आवाज़ ज़्यादा लग रही है। तो इसके बाद टैपिड नट हमने चेंज किए और इसके साउंड को ख़त्म करेंगे। आकाश काम कर रहे हैं इसका। आकाश बहुत अच्छा काम करते हैं गाइस। देखिए, ये होते हैं गाइस टैपिड नट, इनपुट कहते हैं टैपिड नट। आप कभी भी सर्विस करवाएं तो इसको ज़रूर चेक करवाएं टैपिड को।